मुख्यमंत्री श्री भजनलाल शर्मा से आज मुख्यमंत्री निवास पर केंद्रीय रेल मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव ने मुलाकात कर राजस्थान में रेलवे सुविधाओं के विस्तार के संबंध में गहन चर्चा की। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने केंद्रीय मंत्री को दुपट्टा ओढ़ाकर अभिनंदन किया। सांसद श्रीमती मंजू शर्मा भी इस अवसर पर मौजूद रही। बताया जा रहा है कि दोनों नेताओं ने प्रदेश में निर्माणाधीन रेल परियोजनाओं को शीघ्र पूरा करने पर भी चर्चा की।